ये खानदानी नसब की जो बातें की जाती हैं आला नसब आला ख़ानदान कभी आपने किसी गरीब का ख़ानदान देखा है बहुत आला खानदान का होगा कभी आपने किसी बादशाह के बारे में सुना है कि वो निचली ज़ात का था एक का मुझे नाम ज़रा समझाते हैं किसी का अगर याद भी आ रहा हो जहन में तो कि बादशाह भी हो नचली ज़ात का भी माना जाता हो आज तक तो नहीं सुना होगा नवाब और रईस ज़्यादा हो और उसके बारे में ये लोग बातें बनाएंगे ये तो निचली जात का हमारे लोगों में से निचली ज़ात का था जो ये इतना ज़्यादा आज रईस ज़्यादा है कभी नहीं सुना होगा ये जितने ज़्यादा पैसे वाले जितने बादशाहत का सिस्टम है वो सब के सब ऐसे होंगे जो ऊंचे और आला न सब के शुमार किए जाते होंगे कभी नहीं सुना होगा कि कोई बादशाह या कोई ऊंचे ख़ानदान का जो है उसको उसकी ज़ात वो हो जो लोगों में रजील और नीच समझी जाती हो वजह क्या है कि ये जात-पात की तफरी करने वाले हैं ही ये ताकतवर तबका इन्होंने सबसे पहले ये किया कि जिस कास से जिस खानदान से ताल्लुक रखते थे उसको सबसे ऊंचा करके दिखाया <coughs> कि ये ऊंचे हैं ये ऊंची ज़ात है पैसा तो आपको वैसे ही ऊंचा लेके जाना शुरू कर देता है मैंने दफा क्या कहा था कि आपके ऊपर आप किसी की जिम्मेदारी आती है तो वो खुद ही इतना हो जाता है आप आला बन जाते हो तो जब आप ख़ानदानी पैसे वाले चले आ रहे हो बादशाहत आपके ख़ानदान में चली आ रही है तो आपका नसब नीचे कैसे हो सकता है आप तो आला नसीब ही कहलाओगे क्योंकि आपके सामने जो आपकी ज़िम्मेदारी में अपनी ज़िंदियाँ गुजार रहे हैं जिनके रिस्क के आप ज़िम्मेदार बने हुए हैं कफ़ील बने हुए हैं वो आपको अदनाथ शुमार कर ही नहीं सकते आपको आला शुमार करेंगे आपके ही गुन गाएंगे जब आपके गुन गाएंगे तो सबसे पहले चीज़ क्या आएगी तो बड़े ऊंचे ख़ानदान से भी तो इतने अच्छे काम करता है तो ये खानदान और ये ज़ात पात जो मशहूर हुई है ना ये ऐसे मशहूर हुई हैं जरा इसका अच्छी तरह जायजा ले लीजिए जितने आला नस्ल वाले नजर आएंगे ना आपको सब के सब वो होंगे जिनके खानदानों में बादशाहत और लोगों की किफात चली आ रही थी लोग उनके गुन गाते हैं सबसे पहले उनके खानदान को उनके माँ बाप को ऊंचा करके दिखाते हैं फिर वो नसल दर नस्ल चलता रहता है मैंने क्या कहा कि आप कभी नहीं देखेंगे किसी बादशाह का ज़ात ऐसी हो जो सबसे निचली ज़ात समझी जाती हो वजह क्यों है कि क्या वजह है सोचने का मकाम है ये कादी तकसीम की बात आती है तो आप देखें कि जितने भी ख़ानदान हमारे यहाँ ऊंचे हैं उनको समझा जाता है कि ये ऊंचे ख़ानदान से हैं हर मज़हब के अंदर हर मुल्क के अंदर हर कौम के अंदर फुला घराना तो बड़ा ही मुअज़्ज़म और बड़ा ही ख़ानदानी लोग हैं जिनको हम आम तौर पर ये कहते हैं बड़ा ख़ानदानी इंसान है ये तो बड़े ऊंचे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है और फुला जो हैं ये तो बड़े नीच खानदान से ताल्लुक़ होते हैं नीच तो चेहरे से मालूम हो जाता है उसने मैंने कहा था ना कि हम तो चेहरा देख के उसके खानदान का अंदाज़ा लगाते हैं कि यह किस ख़ानदान से कि ये तो छोटे ही खानदान से होगा तो इसके साथ मुझे रेट कैसे करना है पहले ही मैं अंदाज़ा लगा लेता हूँ चेहरा देखकर मुझे इसको कितनी इज्जत से नवाजना है तो उस दिन मैंने कितने ही बात की आपके जितने भी मुआजम ख़ानदान हैं इज़्ज़त वाले ख़ानदान समझे जाते हैं ये सारे वो ख़ानदान हैं जो पैसे वाले खानदान चले आ रहे हैं कभी किसी बादशाह का खानदान देखा है कि वो नीच घरानाने से हो कभी नहीं देखा होगा जितने बादशाहत के ख़ानदान चले आ रहे हैं वो सारे के सारे कौन हैं वो सारे वो ख़ानदान हैं जो बहुत ऊंचे हैं ऐसा नहीं हो सकता कि बादशाह भी हो नीच घराने का हो ऐसा कैसे हो सकता है क्योंकि ये घरानों की तकसीम ये पैसे की बुनियाद पर होती है आपका ख़ानदान अगर मालदार था और आप लोगों की किफारत किया करते थे तो ऑबसली आपका ख़ानदान इतना ऊंचा चला जाएगा क्योंकि आपकी वो गुनगाना शुरू कर देंगे भाई ये तो है ये तो ऐसे हैं इनके माँ बाप तो ऐसे थे और ये तो ऐसे किफारत करते हैं इन्होंने तो पूरे पूरे खानदानों की किफात अपनी ज़िम्मेदारी अपने, अपने कंधे पर ली हुई है तो ये बड़े ऊंचे घराने वाले हैं यहाँ से ग़रीबों ने उनको बड़े ऊंचा कहना शुरू किया तो उनके तो ख़ानदानी ऊंचा हो गया अब उन्होंने जो भी लगाना शुरू कर दिया तो वो ख़ानदान बड़ा ख़ानदान कहलाने लग गया इन चीज़ों को तर्क करके जब हम लोगों को बनी आदम की नज़र से देखना शुरू करते हैं तो ये भी बड़ी ज़रूरत वाला काम है